दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बजीज का जेंडर आइडेंटिफाई करने वाले हैं। आप अपनी स्क्रीन पे जो एक मेल देख सकते हैं जिसकी सीरी का कलर ब्लू है, जहां आप नोज के पास देखिए वो ब्लू कलर का, और एक फीमेल है, ये एक एडल्ट फीमेल है और वो एक एडल्ट मेल था। अब मैं कुछ चार्ट के ज़रिए आप लोग को बताना चाहता हूँ कि एक आप देख सकते हैं एक बेबी मेल का सीरी पिंक कलर की रहती है और बेबी फीमेल की सीरी ब्लू कलर की रहती है, और ऐसी है। तो दोस्तों अगर आप ऐसी और वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल नोटिफिकेशन जरूर करें। तो मैं मिलता हूँ